My name is Naveen and welcome to our YouTube channel. So in this tutorial, we are going to cover multi-level inheritance in Python. Multi-level inheritance in Python programming. So what is multi-level inheritance? In for example, we have three classes, class A, class B and class C, where class C is inherited from class B and further class B is inherited from class A, right? So three classes are there, right? So classes, class A, right? So here we have a class A, right? Then I'm saying I have a class B, right? This is class B, and then I have a class C, right? So I'm saying that class C is inherited from class B, right? And class B is inherited from class A, right? So all the features of class A will be inherited into class B. So B ke andar jo bhi A ke members hain wo access ho jayenge. Now through the object of B, right? Agar main B class ka object banata hu, so it is quite possible to access the member of class B as well as the member of class A, right? Now the class C is inherited from class B. So class C jo hai wo B se inherit hui hai. So yahan pe kya hoga, ab ye wale member to idhar aayenge hi aayenge, B ke member to aayenge aayenge, sath hi sath A ke member bhi C ke andar aa gaye, right? So through the object of class C, it is possible to access the member of class C, to access the member of class B and to access the member of class A, right? If I create the object of class C, right? तो थ्रू दी ऑब्जेक्ट ऑफ क्लास सी मैं सी के अपने मेंबर तो एक्सेस कर ही पाऊंगा, साथ ही साथ बी के मेंबर भी एक्सेस कर पाऊंगा और ए के भी. रीजन बीइंग, रीजन क्या है कि बी के मेंबर ड्राइव हुए हैं सी के अंदर और ए के मेंबर ड्राइव हुए थे बी में, तो वो बी से सी में भी चले गए, राइट? तो वो इस तरह से वो बी के थ्रू होके इसके पास आई, राइट? सो दिस इज द मल्टी लेवल इनहेरिटेंस. फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू मेक अ क्लास, राइट? तो मैं क्लास बनाता हूँ. Let's say name of the class is first, right? तो ये पहला level हो गया. And here inside the class I'm having a function. मेरे पास function है get underscore first, ठीक है? So I always recommend you to take the meaningful name of your functions and your variable. तो जब भी आप कोड लिखते हैं, प्रोग्राम बनाते हैं, तो अपने क्लास का नाम, अपने फंक्शंस का नाम, अपने वेरिएबल्स का नाम आप एक मीनिंगफुल नाम देंगे तो अच्छा रहेगा. तो फाइनली जब आप पाइथन में काम करते हैं, अगर आप पाइथन में काम करोगे एंड यू आर गोइंग टू मेक अ प्रोजेक्ट, सो प्रोजेक्ट में क्या रहता है कि आपका कोड बहुत बड़ा हो जाता है, लेंथी कोड होगा, राइट? तो उस केस में अगर आपने अपने वेरिएबल के नेम्स एक्स वाई जेड इस तरह से नाम दे दिए और फंक्शन के नाम भी एफ1 एफ2 एफ3 दे दिए, फॉर लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू इट्स फाइन कि जब मुझे सीखना है, एक कॉन्सेप्ट सीखना है, आई वॉन्ट टू लर्न वट इज मल्टी लेवल इनहेरिटेंस, आई वॉन्ट टू लर्न अ कंसेप्ट ऑफ लिस्ट, आई वॉन्ट टू लर्न द कंसेप्ट ऑफ डिक्शनरी, सो देयर यू कैन टेक सच काइंड ऑफ नेम. बट वंस यू आर वर्किंग ऑन ए प्रोजेक्ट, देन आई रिकमेंड यू टू टेक अ मीनिंगफुल नेम ऑफ योर फंक्शंस, ऑफ योर क्लास, ऑफ योर वेरिएबल. तो अपने जितने भी आप आइडेंटिफायर्स यूज करेंगे उनको एक मीनिंगफुल देना नेम देना चाहिए, राइट? तो मैंने यहाँ पे गेट अंडरस्कोर फर्स्ट, इससे पता चल रहा है कि मेरा ये जो फंक्शन है टू गेट द डेटा एंड इट बिलोंग्स टू क्लास फर्स्ट, राइट? तो आप अपनी तरफ से कुछ भी नाम ले सकते हैं, बट इट इज माय रिकमेंडेशन, राइट? देन हियर व्हाट आई एम डूइंग, आई एम गोइंग टू राइट द कोड. सो सेल्फ डॉट, इसके अंदर पहले मैं सेल्फ आर्गुमेंट पास कर दूं, राइट? सेल्फ डॉट लेट से v1, दीज आर द टू आर्गुमेंट, एंड हियर आई एम सेइंग सेल्फ डॉट वेल 1 इज इक्वल्स टू v1, right? And now I'm going to make another class, class second. So class second is inherited from class first. Here I write that class second जो है मेरी वो first से inherit हुई है. Now if I write def get underscore second, now self comma v2. And then here I'm going to write self dot val 2
is equals to v2, right? And then going outside here, I'm going to make a third class, class third, right? And class third is inherited from the second, right? So yahan main likh deta hu second se inherit hui hai, right? And then this class is having a function get underscore third arguments iske aage is function ke self comma v2, right? And then the definition for the function get third self dot val3 is equals to v3, right? So here I'm going to make one more function in the last class, right? So here the name of the function is show data, let's say, right? So show data function ke through main kya karne wala hu, so I'm going to show the values of all the variable of class first, class second and class third. So class first ka jo variable tha mere paas wo kya tha, val1. Class second ka variable tha val2. Class third ka variable hai val3. So here through the show data function I'm going to display the value of val1, val2 as well as of val3, right? Because val jo meri third class hai, third class inherit hui hai second se. To jab third class second se inherit hui hai, that means second class ke member access कर सकती है ये, और सेकंड क्लास इनहेरिट हुई है फर्स्ट से, तो सेकंड फर्स्ट के मेंबर को एक्सेस कर सकती है. दैट मींस सेकंड के पास v1 गया इनहेरिट होके, ड्राइव किया इसने, और थर्ड ने ड्राइव क्या किया, थर्ड ने ड्राइव किया val2 को और val1 को, राइट? और val3 इसका अपना ही है. दैट मींस हियर इनसाइड दिस फंक्शन आई कैन शो द वैल्यूज ऑफ ऑल द थ्री वेरिएबल val1, val2 एंड val3, राइट? So here I'm going to show the values, right? तो यहां मैं लिख लेता हूं self dot val1 comma self dot val2 comma self dot val3, right? So I'm going outside. So inside the main I'm going to make the object of the third class. obj is equals to तो मैंने अभी थर्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया यहाँ पे सिर्फ, और कुछ नहीं किया. तो अभी आप इसे एक बार हम दोबारा से देख लेते हैं हम लोग. तो मैंने क्या बोला था आपको कि मेरे पास इस क्लास के अंदर, फर्स्ट क्लास के अंदर क्या है, वैल वन. वैल वन इसका अपना वेरिएबल है. तो जब मैंने लिखा सेकेंड क्लास बनाई एंड सेकेंड क्लास आई हैव डिराइव्ड फ्रॉम द फर्स्ट, दैट मीन्स दिस वैल वन, दिस वैल वन, दिस वैल वन विल बी डिराइव्ड इनसाइड द सेकेंड क्लास, ठीक है? तो अब सेकंड क्लास के पास मेरे पास दो वेरिएबल हो गए, वेल वन जो कि ऊपर से ड्राइव हो के आया था, ठीक है, और इसका अपना कौन सा है, इसका अपना है वेल टू. ये वेल टू इसका अपना है, राइट? तो वेल टू इसका अपना है. अब मैं अगर बात करूं यहां की, इसके पास डिराइव होके क्या गए, इसके पास क्या पड़ा हुआ है, वेल वन जो कि ऊपर से आया, वेल वन, ठीक है. उसके बाद इसके पास है वेल, दिस इज वेल टू, इसके पास है वेल टू, राइट? हियर इट हैज, इट इज हैविंग वेल टू, एंड देन इसका अपना, इसका अपना कौन सा है, वेल थ्री. यहां पे तीन फंक्शन है, तीन वेरिएबल है. तो वेल वन ऊपर से ड्राइव होके आया सेकंड के पास, सेकंड ने वेल टू नीचे भेज दिया, तो इसके पास वेल वन, वेल टू, वेल थ्री, ये तीन है, राइट? नाउ थ्रू द शो डेटा फंक्शन आई कैन एक्सेस वेल वन, आई कैन एक्सेस वेल टू एंड आई कैन एक्सेस वेल थ्री. तो शो डेटा फंक्शन को जो ऑब्जेक्ट कॉल करेगा, राइट, उस ऑब्जेक्ट के थ्रू वो वेल वन, वेल टू, वेल थ्री की वैल्यू को वो शो कर देगा, राइट? नाउ हेयर, तो मैं यहाँ पे अब सबसे पहले क्या करता हूँ, ऑब्जेक्ट के थ्रू, ऑब्जेक्ट मेरा किसका है, थर्ड क्लास का, ठीक है, थर्ड क्लास का नाम है थर्ड. तो अब मैं क्या करता हूँ, हेयर आई एम राइटिंग ओबीजे डॉट get underscore first. तो get underscore first जो था मेरे पास, ये फंक्शन ये वाला है फर्स्ट क्लास का, ये ड्राइव के नीचे गया था, ठीक है, तो मैं, और उसके बाद सेकंड से थर्ड ड्राइव हुई है, दैट मींस थर्ड क्लास का ऑब्जेक्ट एक्सेस कर सकता है इसे, राइट? तो अब अगर मैं यहाँ पे इसे 10 वैल्यू पास करता हूँ, तो 10 वैल्यू किसे साइन होगी, मेरी get underscore first के
गेट अंडरस्कोर फर्स्ट के वी वन को, तो वी वन को 10 असाइन हुआ और उसने क्या किया, असाइन कर दिया सेल्फ डॉट वैल वन, यानी कि जिस ऑब्जेक्ट ने कॉल किया उस ऑब्जेक्ट के वैल वन में क्या चला गया, 10, राइट। तो वैल वन के अंदर मैं यहां पे लिख लेता हूं, मेरे पास लेट से ये तीन वेरिएबल मैं बना लेता हूं यहां पे, राइट। और मैं लिख देता हूं, सबसे पहला है मेरे पास दिस इज वी वन, दिस इज वी वन, राइट। वैल वन की बजाय मैं अभी वी वन लिख रहा हूं, दिस इज वी टू एंड दिस इज वी थ्री। तो यहां पे क्या असाइन किया था मैंने, 10, यहां 10 असाइन किया, राइट। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में मैं क्या करता हूं, ओबीजे डॉट गेट अंडरस्कोर सेकेंड एंड थ्रू दिस ऑब्जेक्ट आई एम पासिंग 20 वैल्यू टू दी गेट अंडरस्कोर सेकेंड फंक्शन, राइट। एंड थ्रू दी ओबीजे ऑब्जेक्ट आई एम कॉलिंग गेट अंडरस्कोर थर्ड फंक्शन एंड टू दिस फंक्शन आई एम पासिंग 30 एज ए वैल्यू, राइट। तो अब मेरे पास क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे यहाँ मैंने v2 को 20 पास कर दिया, v3 को मैंने 30 पास कर दिया, राइट। और v1 से वैल्यू जो थी, v1 वाली वैल्यू साइन होगी वैल वन को, v2 की वैल्यू साइन होगी वैल टू को, और v3 की वैल्यू साइन होगी वैल थ्री को। तो वैल वन, वैल टू, वैल थ्री को ये मेरी 10, 20, 30 वैल्यूज असाइन होगी, राइट। सो नाउ हेयर, लुक एट हेयर, नाउ हेयर आई एम गोइंग टू कॉल दी लास्ट फंक्शन, शो डेटा फंक्शन, राइट। सो ओबीजे डॉट शो डेटा फंक्शन, सो हेयर आई एम गोइंग टू कॉल शो डेटा फंक्शन, ओबीजे डॉट शो डेटा। और शो डेटा में मैंने क्या किया हुआ, मैंने वैल वन, वैल टू, वैल थ्री की वैल्यूज को शो किया हुआ है। सो लेट अस प्रिंट दी वैल्यूज, राइट। रन किया मैंने, सेव किया और रन किया, सो नाउ हेयर, सो वी थ्री इज नॉट डिफाइंड, सो देर इज अ एरर, सो लेट मी चेक हेयर, सो हेयर इट शुड बी वी थ्री, राइट। सो लेट मी रन इट अगेन, यस इट इज नाउ करेक्ट। तो यहाँ पे इसने वैल्यू प्रिंट कर दी, शो डेटा फंक्शन कोई मैंने सिर्फ में ही वैल्यूज को प्रिंट किया है, जो वैल वन, वैल टू और वैल थ्री की वैल्यू वो मैंने सिर्फ शो डेटा में किया है। वो शो डेटा जो फंक्शन है, शो डेटा इज इन साइड दी थर्ड क्लास, तो थर्ड क्लास का ऑब्जेक्ट क्या है, ओबीजे, ओबीजे इज द ऑब्जेक्ट ऑफ द थर्ड क्लास। अब थर्ड क्लास के ऑब्जेक्ट के थ्रू मैंने सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले मैंने कॉल किया गेट अंडरस्कोर फर्स्ट को, सबसे पहले मैंने ये वाला जो फंक्शन था गेट अंडरस्कोर फर्स्ट से कॉल किया, राइट। उसके बाद मैंने गेट अंडरस्कोर सेकंड फंक्शन को कॉल किया, ये वाले को, ठीक है। उसके बाद मैंने गेट अंडरस्कोर थर्ड फंक्शन को कॉल किया, और इनको वैल्यू मैंने क्या पास कर दी, यहाँ पे मैंने पास किया, 10, यहाँ पे मैंने पास किया 20, और यहाँ पे मैंने पास किया 30, राइट। सो 10, 20, 30 मैंने वैल्यूज पास करी, 10 हेयर आई पास 20 एंड हेयर आई पास 30, और 10, 20, 30 असाइन कर दी मैंने वैल वन, वैल टू और वैल थ्री को, एंड हेयर थ्रू इन दी शो डेटा फंक्शन आई एम प्रिंटिंग दी वैल्यू वैल वन, वैल टू और वैल थ्री की। तो सेल्फ डॉट वैल वन, सेल्फ डॉट वैल वन में क्या पड़ा हुआ है, 10, ठीक है। उसके बाद जब मैं करता हूँ सेल्फ डॉट वैल टू, सेल्फ डॉट वैल टू में पड़ा हुआ है 20, और जब मैं करता हूँ सेल्फ डॉट वैल थ्री, तो सेल्फ डॉट वैल थ्री में पड़ा हुआ है मेरे पास 30, राइट। तो इस तरह से आप मल्टी लेवल में कोडिंग कर सकते हैं, राइट। सो मल्टी लेवल इनहेरिटेंस क्या हुई आपके पास, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस मीन्स थर्ड क्लास इज इनहेरिटेड फ्रॉम सेकेंड, सेकेंड इज इनहेरिटेड फ्रॉम फर्स्ट, राइट। सो दिस इज द सिंपलेस्ट एग्जाम्पल टू अंडरस्टैंड द मल्टी लेवल इनहेरिटेंस, राइट। सो आई होप एवरीथिंग इज क्लियर। सो इन द नेक्स्ट ट्यूटोरियल वी आर गोइंग टू कवर मल्टीपल इनहेरिटेंस इन पाइथन, राइट। आई होप एवरीथिंग इज क्लियर। इन केस यू हैव एनी डाउट और यू हैव एनी क्वेरी, so you can send your doubts or query by writing in the comment section, right? And I request to please subscribe my channel. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एंड प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन, राइट। सो थैंक यू स्टूडेंट, थैंक यू फॉर वॉचिंग।